तो अभी हम देखने आए हैं वर्लपूल का 200 लीटर का रेफ्रिजरेटर। इसमें कंप्लेन आया था कि जब भी हम पावर ऑन कर रहे हैं तो हमारा एनसीबी डाउन हो जा रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें एम्पियर कितना ले रहा है, 4.3 4.5 के आसपास में एम्पियर ले रहा है। ये नॉर्मल फ्रिज है, इन्वर्टर फ्रिज नहीं है, फिर भी इतना एम्पियर लेके चल रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम जो है कंप्रेसर का है। इसके पहले भी कोई टेक्नीशियन आया था, बोला कि इसका कंप्रेसर ही ख़राब है, तो उनको डाउट हो रहा था रिले ओवरलोड पे। तो हमने रिले ओवरलोड लगाया दूसरा, तब भी यही प्रॉब्लम आ रहा था। इसका कंप्रेसर डायरेक्ट करके भी हमने चेक किया, ये इसका मॉडल नंबर है, तब भी वही प्रॉब्लम फेस कर रहा था। तो इसका कंप्रेसर काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेट करके एम्पियर लेके बंद हो जा रहा है। तो देख सकते हैं आप। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर